दुनिया में चोट खाया हुआ हर सक्ष सायद यही कहता है जब तक जिया बिछाए तुमने मेरे मारग में काटे ही लेकिन जब न रहूंगा माला फूल चड़ाओगे ही इतनी ही प्रेणा बहुत है सासों के चलते रहने की सनिय बिना भी धरती के इस दीपक को जलते रहना होगा सनिय बिना भी इस धरती के दीपक को जलते रहना होगा जबकी लगेगी जब बूजने बाती तब तो हाथ बढ़ाओगे ही बादल बन कर खीचता रहा सागर का खारा पानी में पर धरती को रहा सीचता बरसा कर मीठा पानी में बरस चुकूंगा जब सरद चांदनी में तब तो कफन उड़ाओगे ही मनुस्य जीवन के इस मंथन के अंदर कभी अच्छाईया तो कभी बुराईया अपने पले में पढ़ती है जीवन की इस चहल पहल में हर आदमी अपने दरश्टी कोण से सदा अच्छा ही सोचता है अच्छा ही करता है लेकिन परिणाम जो आता है उस पर ये बात कहनी पड़ेगी मतता रहा सिंधू उसमें निकला विष शिंधू का मतलब समुंद्र समुंद्र मंथन की बात को लेकर के थोड़ा सा इसको समझने का प्रयास कीजिएगा मतता रहा सिंदू उसमें निकला विस निकला अम्रित भी पिया स्यम विस किन्तु पिलाया औरों को मैंने अम्रित ही पिया विस मैंने और पिलाया औरों को अम्रित ही जबकी उडूंगा निलकंठ बंद निलकंठ वगवान स्रीशीव को कहा गया है जबकि उडूंगा निलकंठ बन दर्शन करने तो आओगे ही पला सदा में काटों में सही चुबन भी जीवन भर है किन्तू दिये हैं भ्रमर गीत ही दी गीता भी बीच समर है पहुँचोंगा गोलोक जैनती तब हर वर्स मनाओगे ही आज भले ही समझ न पाएं तुम मुझको कुछ फिक्र नहीं है कल न रहूंगा चित्र टांकर स्रदा सुमन तुम चड़ाओगे ही कल जब न रहूंगा चित्र टांकर स्रदा सुमन चड़ाओगे ही दोस तुम्हारा नहीं अभी भी नर में नरसिह की आकरती है सूली पर चड़ना अब तक भी मुझ जैसों की बड़ी नियती है पर जब सूली से उतरूँगा तब भगवान बनाओगे ही जब सूली से उतरूँगा तब भगवान बनाओगे ही जब तक जिया बिछाए तुमने मेरे मारग में काटे ही लेकिन जब न रहूँगा तब तो माला फूल चड़ाओगे ही